पर हमारे प्रधानमंत्री जो दुनिया भर की बातें करते हैं। साथियों शुरू करें क्या? आप लोग तैयार हैं? 3 घंटे से तैयार हो, 2 घंटे। साथियों जैसा कि आप जानते हैं आज गृह साथियों शुरू करें क्या? आप लोग तैयार हैं? 3 घंटे से तैयार हो, 2 घंटे। साथियों जैसा कि आप जानते हैं आज गृहमंत्री ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी मणिपुर के बारे में। बैठक अभी अभी ख़त्म हुई है और कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जो 2002 और 2017 के बीच में 15 साल लगातार मुख्यमंत्री थे श्री उक्रम इबोबी सिंह जी गए थे इस बैठक में। वो आपसे अभी बातचीत करेंगे उन्होंने क्या कहा और बैठक में क्या क्या मुद्दे उठाए और उसके बाद में मैं 7 या 8 बिंदुओं गिनाऊंगा जो कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारा स्टैंड है कि इस सर्वदलीय बैठक के बुलाने के संदर्भ में जो हमने बातें उठाई हैं मणिपुर के बारे में मैं वो उसको पढ़ूंगा। पहले इबोबी सिंह जी आपको संबोधित करेंगे। Today, Home Ministry has organized one meeting about Manipur. You know, this is meeting is a national level, national all party meeting. So AICC nominated me. I was attended there. Just immediate after that meeting is over, I came here for meeting Jairamji and my colleagues, other press friends. This is most unfortunate on my part. They are not giving the time which I know I cannot take much time. Even then, just around it may be 7-8 minutes maximum. More than that, you know, they are not giving. What I started, you know, thank you, Honorable Home Minister Amit Shahji, you have organized this all national level political party meeting after a gap of 50 days. We hope that this type of meeting will be appropriate if the Honorable Prime Minister is here this type of meeting. I don't know whether they are, they does not like to, and also then next I said that we thought that Manipur, though it is a small, tiny state, but we hope that it's strategically bordering an international border of Myanmar with India. We thought that we are protecting our boundary. But even today, Honorable Prime Minister, why he did not mention even a single word, single tweet, and why Manipur is burning? Now it is almost more than 50 days. We thought that election is election. Once election is over, then Prime Minister is for the whole country, including Manipur. Why he is not, whether he is angry or not about Manipur or not, that is we don't know. Why he is not the mention even a single word for Manipur. Then after that, you please finish. No chance for expressing. There are few important points, which not much. That is, I'd like to mention. But I said that, okay, I will complete. Then when all other colleagues, when they speak, after that, at least please give me some more extra concession, since I belong from that particular Manipur. So
immediate after that his speech is delivery, I request at least three, four minutes, maximum 5 minutes. Then sorry, Ibobi, you can come meet me even 2 hours or so. That's why they are not giving time for me. I thought, you know, this is unfortunate on my part. So now what EICC has given, the line we have, we should have to be approached on this line. This point, the Jairamji will be either read out or say a few words. Shukriya, Ibobi ji. Yeh badi afsos ki baat hai ki jo 15 saal mukhyamantri rahe hain, इतने अनुभवी और वरिष्ठ नेता हैं हमारे देश के मणिपुर के, और जो प्रमुख पार्टी की ओर से, प्रमुख विपक्षी पार्टी की ओर से बैठक में मौजूद हैं, 3 घंटे के समय में उनको मुश्किल से 7 मिनट दिया गया था। बड़ी अफसोस की बात है। अगर कोई मणिपुर को जानता है वो Ibobi Singh जी हैं। 15 साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं, 3 बार चुनकर आए हैं, अभी भी वो MLA हैं, 3 बार मुख्यमंत्री रहे हैं, सरकार चलाई है मणिपुर को। मणिपुर 2001 में जल रहा था, जून के महीने में जब अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे तब जल रहा था। उसके बाद मणिपुर अमन, शांति, सद्भावना, विकास के रास्ते पर लौट आया। उसका एक कारण है, प्रमुख कारण यह है कि Ibobi Singh जी ने 15 साल वहां स्थिर सरकार दी, और उनको 3 घंटे के समय में, 3 घंटे के बैठक में सिर्फ मुश्किल से 7-8 मिनट देना, मैं समझता हूं बड़ी अफसोस की बात है, और ये बहुत अपमानजनक भी है, न केवल हमारे पार्टी को बल्कि हमारे एक वरिष्ठ और अनुभवी साथी और नेता को भी। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, लगातार 52 दिन हुए हैं 3 मई से हम मांग कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री इस पर कुछ बोले। तो हमारा पहला बिंदु जो है, जो Ibobi Singh जी ने भी आज उठाया, जैसा कि उन्होंने आपको कहा है, कि पहली बात यह है कि प्रधानमंत्री अपनी चुप्पी तोड़े। गृहमंत्री वहां जा चुके हैं, RSS ने भी एक लंबा बयान दिया है, पर हमारे प्रधानमंत्री जो दुनिया भर की बातें करते हैं, सभी विषयों पर अपने आप को विश्वगुरु मानते हैं, मणिपुर के बारे में 52 दिन में उन्होंने एक शब्द भी नहीं कहा है। तो हमारी पहली मांग है कि प्रधानमंत्री कृपया अपनी चुप्पी तोड़िए। दूसरी बात यह है कि ये सर्वदलीय बैठक जो है, बेहतर होता कि ये इम्फाल में होता, एक मैसेज जाता, एक संदेशा जाता, एक संकेत देता कि जो मणिपुर की पीड़ा है वो देश की पीड़ा है, मणिपुर की जो दर्द है वो देश की दर्द है। पर यह बैठक दिल्ली में हुई, पर यह बेहतर होता कि यह बैठक इम्फाल में होता। अभी भी हम उम्मीद करते हैं कि कभी ना कभी राष्ट्रीय दलों की बैठक इम्फाल में भी आयोजन किया जाएगा। तीसरी बात, बहुत महत्वपूर्ण बात है, अलग अलग ग्रुप है वहां, मिलिटेंट ग्रुप, उनके पास हथियार हैं। कहां से हथियार आया है, लूटे हैं हथियार, उनको हथियार दिया भी जा रहा है कहां कहीं से। तो हमारी तीसरी मांग है कि ये सारे मिलिटेंट ग्रुप, बिना कोई भेदभाव के, सारे मिलिटेंट ग्रुप के पास जो हथियार है वो उनसे छीनना चाहिए। सारे के सारे आर्म्ड मिलिटेंट ग्रुप के पास जो हथियार है उनसे लेना चाहिए, डिसार्म करना चाहिए, और ये तत्काल होना चाहिए।
चौथा मांग हमारा है, सीधा मांग है, जब तक ये मुख्यमंत्री बीरेंद्र सिंह मुख्यमंत्री रहेंगे तब तक मणिपुर में कोई परिवर्तन की संभावना नहीं है, मणिपुर में कोई शांति, कोई सद्भावना का जो रास्ता है, जो कदम हमें लेने हैं, इस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में नहीं हो सकता। तो चौथा मांग है कि मुख्यमंत्री का इस्तीफा फौरन प्रधानमंत्री लें। हम ये क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री ने खुद स्वीकारा है, उन्होंने खुद कहा है कि मैं इस स्थिति को संभाल नहीं पाया, हिंसा बड़ा है, गंभीर स्थिति है और मैं कुछ नहीं कर पाया, और उन्होंने जनता से माफी मांगी। ऐसे हालात में बीरेंद्र सिंह जी का मुख्यमंत्री रहना नामुमकिन है। उन्होंने माफी मांगी है मणिपुर के लोगों से, और 11 मार्च 2023 को, 11 मार्च 2023 को जो कई सालों से, 15 सालों से मेरे ख्याल में, 14-15 सालों से सू, जिसका नाम है सू, सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस, ये केंद्र सरकार, राज्य सरकार और मिलिटेंट ग्रुप तीनों के बीच में एक समझौता है, उसको एसओओ कहते हैं, सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन। कुछ शर्त है उस पर, उस शर्त मानने के बाद ही ये समझौता पर तीनों पक्ष, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और वो मिलिटेंट ग्रुप, उस पर हस्ताक्षर करते हैं। 11 मार्च 2023 को मनमानी मुख्यमंत्री ने इस समझौते को पालन करने से इन्होंने इनकार कर दिया कि हम इस समझौते को स्वीकारते नहीं, पहचानते नहीं। हालांकि ये समझौता केंद्र सरकार का है, राज्य सरकार का है और ये मिलिटेंट ग्रुप का है, पर उन्होंने अपने आप कह दिया कि यह समझौता लागू नहीं होगा। हालांकि अमित शाह जी के मंत्रालय ने उसका खंडन किया, उन्होंने बयान भी दिया कि ये हमारे लिए ये अस्वीकार, हम इसको स्वीकारते नहीं है, पर मुख्यमंत्री ने अपने आप मनमर्जी कह दिया कि यह समझौता हम पहचानते नहीं है, हम स्वीकारते नहीं है। अरे, जहां हस्ताक्षर केंद्र सरकार का है, वो मिलिटेंट ग्रुप तो छोड़िए, केंद्र सरकार का हस्ताक्षर है और गृह मंत्रालय कहता है, वरिष्ठ अधिकारी कहते हैं कि राज्य सरकार ने गलत किया। यह 11 मार्च 2023 को इन्होंने हुआ, पर डैमेज तो हो गया था। तो इन हालात में, इस संदर्भ में, इस पृष्ठभूमि में मुख्यमंत्री का रहना मणिपुर की जनता के हित में नहीं है। कोई समझौता नहीं हो सकता, कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, अमन शांति सद्भावना लौट नहीं आएगी। तो कांग्रेस पार्टी की चौथी हमारी मांग है कि मुख्यमंत्री को तुरंत बदलना चाहिए। पांचवा, ये बार बार कह रहे हैं, मणिपुर में नक्शा नहीं बदल सकता, बदलना नहीं चाहिए, इस पर हम समझौता नहीं करेंगे, मणिपुर की सीमाएं पवित्र हैं, मणिपुर की एकता पवित्र है, यह सर्वोपरि है, नक्शा बदलने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। जो कुछ
कार्रवाई होनी है संविधान के तहत, संविधान के प्रावधानों के आधार पर होना चाहिए। छठा मांग यह है कि मणिपुर हमारी देश की एकता को दर्शाता है, अनेकता को दर्शाता है और एकता को भी दर्शाता है, अनेकता में एकता। पर अलग अलग वर्ग, अलग अलग समुदाय के अलग अलग शिकायतें हैं, अलग अलग मांग है, इनको सुनना चाहिए, संवेदनशील तरीके से सुनना चाहिए। जिस तरीके से मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे और इबोबी सिंह जी मुख्यमंत्री थे, सभी को सुनिए, सबकी अपनी मांग है, सबको सुनिए, सबको बिठाइए और एक आम सहमति बनाइए। सर्वसम्मति नहीं बन सकती अनेकता में, पर एक आम सहमति बन सकती है। तो आम सहमति बनाने की कोशिश की जानी चाहिए, इसके प्रयास होने चाहिए और इसका एक रोड मैप तय करना चाहिए। मेतेई हो, नागा हो, कुकी हो, ऐसे तो मणिपुर में 35 ऐसे समुदाय हैं, तो सबको सुनकर एक आम सहमति बनने की जरूरत है। एक संवेदनशील तरीके से करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये कर है लीजिए या भागिए, ये नहीं होना चाहिए। सब समय लगेगा, पर यही एक रास्ता है। सातवां पॉइंट जो है, आज मणिपुर में दो मुख्य राजमार्ग हैं, नेशनल हाईवे राजमार्ग हैं, स्टेट हाईवे तो हैं पर दो मेन नेशनल हाईवे हैं, और ये मुश्किल से कुछ मिनटों तक खुले रहते हैं। दोनों हाईवे ब्लॉकेड हो चुके हैं, दोनों हाईवे में लोगों का आना जाना और जो रोजाना के इस्तेमाल के लिए जो जरूरत पड़ती है लोगों को, एसेंशियल कमोडिटीज की जो अनिवार्य वस्तु है लोगों के लिए, परिवारों के लिए, आज वो मुश्किल, सभी परिवार मुश्किल में हैं, क्योंकि ये हाईवे को ब्लॉकेट किया गया है। कौन ब्लॉकेट किया गया है वो अलग बात है, किसने किया है वो अलग बात है, पर केंद्र सरकार की जिम्मेदारी बनती है क्योंकि ये नेशनल हाईवे है, ये राज्य की सड़कें नहीं है, ये राजमार्ग है, नेशनल हाईवे है। तो कुछ ना कुछ केंद्र सरकार से कार्रवाई होनी चाहिए कि ये दो नेशनल हाईवे हैं, इसको हमेशा 24 घंटे ये ओपन रहना चाहिए, इसमें लोगों को आना जाना, अनिवार्य पदार्थों का आना लेना देना, ट्रकों का आना जाना, ये संभव हो सके। और आखिर में आठवां पॉइंट ये है, 50,000 लोग आज कैंप में रह रहे हैं, 50,000 लोग, लाखों लोग विस्थापित हुए हैं, महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, कुछ मुआवजे का बंदोबस्त किया गया है, पर कांग्रेस पार्टी का मानना है कि जो कुछ अभी तक मुआवजा की घोषणा हुई है वो अपर्याप्त है और सही ढंग से अनुमान लगाना चाहिए, और जो कॉम्पेंसेशन पैकेज है रिलीफ के लिए, रिहैबिलिटेशन के लिए, पुनर्वास के लिए, पुनर्स्थापन के लिए, रिसेटलमेंट के लिए, उसकी भी घोषणा होने की जरूरत है। तो साथियों, हमारे कांग्रेस पार्टी की ओर से अगर हमारे 3 बार जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, मणिपुर के वरिष्ठ नेता, उत्तर पूर्वी राज्यों के वरिष्ठ नेता, भारत के वरिष्ठ नेता, अगर उनको 15 मिनट का समय मिलता तो ये सब पॉइंट वो गृहमंत्री के सामने रखते
उनको मुश्किल से 7-8 मिनट मिला है, पर ये हमारी मांगे थी। अच्छा है, जैसा कि बॉबी सिंह जी ने कहा, पहले ही उन्होंने कहा कि 52 दिनों के बाद शुक्र है कि सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। आपको याद होगा, पहले दिन से मैं खुद मांग कर रहा हूँ कि सर्वदलीय प्रतिनिधि मंडल जाना चाहिए मणिपुर को। पहले से मैं मांग कर रहा हूँ, 3 या 4 मई से मैं मांग कर रहा हूँ। तो अच्छा है, 52 दिनों के बाद ये बैठक हुई है, पर ये छोटी सी एक शुरुआत है। हम उम्मीद रखते हैं कि प्रधानमंत्री जब इजिप्ट से लौटेंगे, अपना बहुमूल्य समय मणिपुर पर थोड़ा देने का कष्ट करेंगे और एक गंभीर तरीके से, आज जो बैठक हुई है वो एक औपचारिकता थी, वो करना था, हेडलाइन मिल गया, ऑल पार्टी मीटिंग कॉल्ड बाय होम मिनिस्टर, हेडलाइन तो मिल गया। पर ये जो मामला है ये हेडलाइन से सुलझेगा नहीं, मेहनत करने की जरूरत है, लोगों को सुनने की जरूरत है, बड़े दिल की जरूरत है और सरकार सही ढंग से शासन करे, जो आज के मुख्यमंत्री देने की स्थिति में नहीं है, उसको पहचानना भी बहुत जरूरी है। शुक्रिया। बॉबी सिंह जी, यू वांट टू से समथिंग मोर? नो, थैंक यू। कोई सवाल है तो? हाँ जी। जो तमाम नेता थे उन्हें मणिपुर से आना चाहिए था, जो पार्टी के नेता थे उन्हें मणिपुर से आना चाहिए था अगर संवेदनशील बैठक करनी थी, क्योंकि एकमात्र आप ही नेता थे वहाँ से मणिपुर से? और क्या गृह मंत्री को बाकी सबके मुकाबले आपसे अलग से भी बात करनी चाहिए थी, क्या ऐसा आपको उम्मीद थी? No, या यस, फ्रॉम दी अदर कॉलिग्स विवेक ओबेरॉय, ना दिस वन आवर MP from TMC, but he suggested in consultation with me, all political party, national level, all political party delegation wanted to visit Manipur, see how the situation, how the people, women, particularly women and children, how they are suffering in different relief camp. We wanted to visit, but he didn't reply anything. And some other political party also, they also suggested. And I don't know, I thought, and I repeatedly request him, since I belong from Manipur, what is suffering there? Yes, you people also may know, but I know more. And how to bring normalcy, I started suggestion. This all arm, whether irrespective of militian or let anybody arms, should be disarmed immediately. And also I say that India is fourth largest military power in the world. If central government is determined and committed, you from this day should have to be disarm all whomsoever anybody disarm. Then if they are not followed the warrant from the Home Ministry, then stringent action should be started. So like this, some of the words may be embarrassed to them. So they may not like to further speak to me from my side. Whatever I say, they may not be happy. Yes, it seems like that and what I feel. सही कहा आपने, पूछा और मुझे कहना चाहिए था
कि न केवल आज के बैठक में 15 साल तक रहे मुख्यमंत्री थे, पर एकमात्र व्यक्ति थे जो मणिपुर के थे और उनको 7-8 मिनट दिया जाता है। ये इबोबी सिंह जी का अपमान है, कांग्रेस पार्टी का अपमान है और मणिपुर का अपमान है। Sir, I wanted to know, since you wanted 3-4 minutes towards the end, which you were denied. Yeah. So, were you able to put across all your points or not? And what assurance did the Home Minister give to all the representatives of various parties on how to bring about peace? Was there any roadmap was presented? Those roadmap and a suggestion I started saying, he may not like to listen what I suggested. I don't know that is for what reason. And when I speak, deliver my speech, number of things, you know, which Amit Shah ji, you have visited, you also know what is happening in the different relief camp. And also, with all due regard, I don't like to say from my word, some within the camp, even some women started delivering all these things, some embarrassing word, and I say a lot of other things also I said that. Before conclusion, some suggestion, as Jayamji already writ out here, these are all suggestions. We are not coming here for political gain. We want peace. This is not the time, even I mentioned this is also, this is not time for politicalize. We are not coming for any type of credit. Just we want bring normalcy, restoration of normalcy, peace, and we should have to be coexist something like that. I say that, but I don't know. And at the end, I repeatedly request him, please give me at least some concession for me, since I belong from that particular Manipur state. Give me at least 5 minutes or at least 3 minutes. Then he said that Ibobiji will give you whatever you want, maybe 1 hour, 2 hour, let us meet separately. So, tam to kya bolega? Hello? Sir, hello? Was there any roadmap by the Home Minister? I know he didn't say about roadmap, future sir, course of action. Sir, so we are also hello. Learning that DMK demanded a constitution of a truth commission. So, what was Home Minister's response to that? And was there any discussion related to that meeting with PM could happen in near future? That is also, he didn't mention. He didn't mention that is also. Sir, Neeraj who News 18 India say, aapke 8 point mein jis, jo hame jankari di gai, usme aapne maang kiya ki Manipur ke CM ko replace kiya jai. Ek ya kuch ek dal ne ye bhi maang kiya ki Manipur mein rashtrapati shasan lagaya jai. Kya Congress iski pakshadhar nahi hai? Maine kaha hai, mere shabd suniye, theek tarike se suniye. Maine kaha hai, कि हम चाहते हैं कि तुरंत मुख्यमंत्री बदला जाए, उनका इस्तीफा लिया जाए, उसके ऊपर हम कुछ नहीं कह रहे हैं। जो मुख्यमंत्री हैं, अगर बीरेंद्र सिंह जी मुख्यमंत्री रहेंगे तो मणिपुर में कोई संभावना नहीं है अगले बढ़ने की। जो हमने कहा है बिल्कुल साफ है, उसमें तोड़ मरोड़ कर आप इसको अलग अलग अर्थ मत ढूंढेगा। मुख्यमंत्री का इस्तीफा तुरंत हम मांग रहे हैं, बस। हाँ जी, नहीं नहीं यार, छोड़ो यार, और कुछ? ओके, थैंक यू।
साथियों शुरू करें क्या? आप लोग तैयार हैं? 3 घंटे से तैयार हो, 2 घंटे। साथियों जैसा कि आप जानते हैं, आज गृहमंत्री ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी मणिपुर के बारे में। बैठक अभी अभी खत्म हुई है और कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जो 2002 और 2017 के बीच में 15 साल लगातार मुख्यमंत्री थे, श्री उक्रम इबोबी सिंह जी गए थे इस बैठक में। वो आपसे अभी बातचीत करेंगे, उन्होंने क्या कहा और बैठक में क्या क्या मुद्दे उठाए, और उसके बाद में मैं 7 या 8 बिंदुओं गिनाऊंगा जो कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारा स्टैंड है कि इस सर्वदलीय बैठक के बुलाने के संदर्भ में जो हमने बातें उठाई हैं मणिपुर के बारे में, मैं वो उसको पढ़ूंगा। पहले इबोबी सिंह जी आपको संबोधित करेंगे। Today, Home Ministry has organized one meeting about Manipur. You know, this is meeting is a national level, national all party meeting. So AICC nominated me. I was attended there. Just immediate after that meeting is over, I came here for meeting Jairamji and my colleagues, other press friends. This is most unfortunate on my part. They are not giving the time which I know I cannot take much time. Even then, just around it may be 7-8 minutes maximum. More than that, you know, they are not giving. What I started, you know, thank you, Honorable Home Minister Amit Shahji. You have organized this all national level political party meeting after a gap of 50 days. We hope that this type of meeting will be appropriate if the Honorable Prime Minister is here this type of meeting. I don't know whether they are, they does not like to, and also then next I said that we thought that Manipur, though it is a small, tiny state, but we hope that it's strategically bordering an international border of Myanmar with India. We thought that we are protecting our boundary. But even today, Honorable Prime Minister, why he did not mention even a single word, single tweet, and why Manipur is burning? Now it is almost more than 50 days. We thought that election is election. Once election is over, then Prime Minister is for the whole country, including Manipur. Why he is not, whether he is angry or not about Manipur or not, that is we don't know. Why he is not mention even a single word for Manipur. Then after that, you please, finish. I had no chance for expressing. There are few important points, which not much. That is, I'd like to mention. But I said that, okay, I will complete. Then when all other colleagues, when they speak, after that, at least please give me some more extra concession, since I belong from that particular Manipur. So immediate after that his speech is delivery, I request at least three, four minutes, maximum 5 minutes. Then sorry, Ibobi, you can come meet me even 2 hours or so. That's why they are not giving time for me. I thought this is unfortunate on my part.
So now what EICC has given, the line we have, we should have to be approach on this line. This point, the Jairamji will be either read out or say a few words. Shukriya Aibhavi ji. ये बड़ी अफसोस की बात है कि जो 15 साल मुख्यमंत्री रहे हैं, इतने अनुभवी और वरिष्ठ नेता हैं हमारे देश के, मणिपुर के, और जो प्रमुख पार्टी की ओर से, प्रमुख विपक्षी पार्टी की ओर से बैठक में मौजूद हैं, 3 घंटे के समय में उनको मुश्किल से 7 मिनट दिया गया था। बड़ी अफसोस की बात है। अगर कोई मणिपुर को जानता है, वो इबोवी सिंह जी हैं। 15 साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं, 3 बार चुनकर आए हैं, अभी भी वो MLA हैं, 3 बार मुख्यमंत्री रहे हैं, सरकार चलाई है मणिपुर को। मणिपुर 2001 में जल रहा था, जून के महीने में, जब अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, तब जल रहा था। उसके बाद मणिपुर अमन, शांति, सद्भावना, विकास के रास्ते पर लौट आया। उसका एक कारण है, प्रमुख कारण यह है कि इबोबी सिंह जी ने 15 साल वहां स्थिर सरकार दी, और उनको 3 घंटे के समय में, 3 घंटे के बैठक में सिर्फ मुश्किल से 7-8 मिनट देना, मैं समझता हूं बड़ी अफसोस की बात है, और ये बहुत अपमानजनक भी है, न केवल हमारे पार्टी को बल्कि हमारे एक वरिष्ठ और अनुभवी साथी और नेता को भी। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, लगातार 52 दिन हुए हैं 3 मई से हम मांग कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री इस पर कुछ बोले। तो हमारा पहला बिंदु जो है, जो इबोबी सिंह जी ने भी आज उठाया, जैसा कि उन्होंने आपको कहा है, कि पहली बात यह है कि प्रधानमंत्री अपनी चुप्पी तोड़े। गृहमंत्री वहां जा चुके हैं, RSS ने भी एक लंबा एक बयान दिया है, पर हमारे प्रधानमंत्री जो दुनिया भर की बातें करते हैं, सभी विषयों पर अपने आप को विश्वगुरु मानते हैं, मणिपुर के बारे में 52 दिन में उन्होंने एक शब्द भी नहीं कहा है। तो हमारी पहली मांग है कि प्रधानमंत्री कृपया अपनी चुप्पी तोड़िए। दूसरी बात यह है कि ये सर्वदलीय बैठक जो है, बेहतर होता कि ये इम्फाल में होता। एक मैसेज जाता, एक संदेशा जाता, एक संकेत देता कि जो मणिपुर की पीड़ा है वो देश की पीड़ा है, मणिपुर की जो दर्द है वो देश की दर्द है। पर ये बैठक दिल्ली में हुई, पर ये बेहतर होता कि ये बैठक इम्फाल में होता। अभी भी हम उम्मीद करते हैं कि कभी ना कभी राष्ट्रीय दलों की बैठक इम्फाल में भी आयोजन किया जाएगा। तीसरी बात, बहुत महत्वपूर्ण बात है, अलग अलग ग्रुप है वहां, मिलिटेंट ग्रुप, उनके पास हथियार हैं, कहां से हथियार आया है, लूटे हैं हथियार, उनको हथियार दिया भी जा रहा है कहां कहीं से। तो हमारी तीसरी मांग है कि ये सारे मिलिटेंट ग्रुप, बिना कोई भेदभाव के, सारे मिलिटेंट ग्रुप के पास जो हथियार है वो उनसे छीनना चाहिए। सारे के सारे आर्म्ड मिलिटेंट ग्रुप के पास जो हथियार है उनसे लेना चाहिए, डिसआर्म करना चाहिए, और ये तत्काल होना चाहिए। चौथा मांग हमारा है, सीधा मांग है, जब तक ये मुख्यमंत्री बीरेंद्र सिंह मुख्यमंत्री रहेंगे तब तक मणिपुर में कोई परिवर्तन की संभावना नहीं है। मणिपुर में कोई शांति, कोई सद्भावना का जो रास्ता है, जो कदम हमें लेने हैं, इस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में नहीं हो सकता।
तो चौथा मांग है कि मुख्यमंत्री का इस्तीफा फौरन प्रधानमंत्री लें। हम ये क्यों कह रहे हैं? क्योंकि मुख्यमंत्री ने खुद स्वीकारा है, उन्होंने खुद कहा है कि मैं इस स्थिति को संभाल नहीं पाया, हिंसा बड़ा है, गंभीर स्थिति है और मैं कुछ नहीं कर पाया, और उन्होंने जनता से माफी मांगी। ऐसे हालात में बीरेन सिंह जी का मुख्यमंत्री रहना नामुमकिन है। उन्होंने माफी मांगी है मणिपुर के लोगों से, और 11 मार्च 2023 को, 11 मार्च 2023 को जो कई सालों से, 15 सालों से मेरे ख्याल में, 14-15 सालों से सू, जिसका नाम है सू, सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस, ये केंद्र सरकार, राज्य सरकार और मिलिटेंट ग्रुप तीनों के बीच में एक समझौता है, उसको एसओओ कहते हैं, सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन। कुछ शर्त है उस पर, उस शर्त मानने के बाद ही यह समझौता पर तीनों पक्ष, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और वो मिलिटेंट ग्रुप, उस पर हस्ताक्षर करते हैं। 11 मार्च 2023 को मनमानी मुख्यमंत्री ने इस समझौते को पालन करने से इन्होंने इनकार कर दिया कि हम इस समझौते को स्वीकारते नहीं, पहचानते नहीं। हालांकि यह समझौता केंद्र सरकार का है, राज्य सरकार का है और यह मिलिटेंट ग्रुप का है, पर उन्होंने अपने आप कह दिया कि यह समझौता लागू नहीं होगा। हालांकि अमित शाह जी के मंत्रालय ने उसका खंडन किया, उन्होंने बयान भी दिया कि ये हमारे लिए ये अस्वीकार, हम इसको स्वीकारते नहीं है, पर मुख्यमंत्री ने अपने आप मनमर्जी कह दिया कि ये समझौता हम पहचानते नहीं है, हम स्वीकारते नहीं है। अरे, जहां हस्ताक्षर केंद्र सरकार का है, वो मिलिटेंट ग्रुप तो छोड़िए, केंद्र सरकार का हस्ताक्षर है, और गृह मंत्रालय कहता है, वरिष्ठ अधिकारी कहते हैं कि राज्य सरकार ने गलत किया। यह 11 मार्च 2023 को इन्होंने हुआ, पर डैमेज तो हो गया था। तो इन हालात में, इस संदर्भ में, इस पृष्ठभूमि में मुख्यमंत्री का रहना मणिपुर की जनता के हित में नहीं है। कोई समझौता नहीं हो सकता, कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, अमन शांति सद्भावना लौट नहीं आएगी। तो कांग्रेस पार्टी की चौथी हमारी मांग है कि मुख्यमंत्री को तुरंत बदलना चाहिए। पांचवा, ये बार बार कह रहे हैं, मणिपुर में नक्शा नहीं बदल सकता, बदलना नहीं चाहिए, इस पर हम समझौता नहीं करेंगे, मणिपुर की सीमाएं पवित्र हैं, मणिपुर की एकता पवित्र है, यह सर्वोपरि है, नक्शा बदलने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। जो कुछ कार्रवाई होनी है संविधान के तहत, संविधान के प्रावधानों के आधार पर होना चाहिए। छठा मांग यह है कि मणिपुर हमारी देश की एकता को दर्शाता है, अनेकता को दर्शाता है और एकता को भी दर्शाता है, अनेकता में एकता, पर अलग अलग
वर्ग, अलग अलग समुदाय के अलग अलग शिकायतें, अलग अलग मांग है, इनको सुनना चाहिए, संवेदनशील तरीके से सुनना चाहिए। जिस तरीके से मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे और इबोबी सिंह जी मुख्यमंत्री थे, सभी को सुनिए, सबकी अपनी मांग है, सबको सुनिए, सबको बिठाइए और एक आम सहमति बनाइए। सर्वसम्मति नहीं बन सकती अनेकता में, पर एक आम सहमति बन सकती है। तो आम सहमति बनाने की कोशिश की जानी चाहिए, इसके प्रयास होने चाहिए और इसका एक रोड मैप तय करना चाहिए। मेतेई हो, नागा हो, कुकी हो, ऐसे तो मणिपुर में 35 ऐसे समुदाय हैं, तो सबको सुनकर एक आम सहमति बनने की जरूरत है। एक संवेदनशील तरीके से करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये कर है लीजिए या भागिए, ये नहीं होना चाहिए। सब समय लगेगा, पर यही एक रास्ता है। सातवां पॉइंट जो है, आज मणिपुर में दो मुख्य राज्य मार्ग हैं, नेशनल हाईवे राजमार्ग हैं, स्टेट हाईवे तो हैं पर दो मेन नेशनल हाईवे हैं, और ये मुश्किल से कुछ मिनटों तक खुले रहते हैं। दोनों हाईवे ब्लॉकेड हो चुके हैं, दोनों हाईवे में लोगों का आना जाना और जो रोजाना के इस्तेमाल के लिए जो जरूरत पड़ती है लोगों को, एसेंशियल कमोडिटीज की जो अनिवार्य वस्तु है लोगों के लिए, परिवारों के लिए, आज वो मुश्किल, सभी परिवार मुश्किल में है क्योंकि ये हाईवे को ब्लॉकेट किया गया है। कौन ब्लॉकेट किया गया है वो अलग बात है, किसने किया है वो अलग बात है, पर केंद्र सरकार की जिम्मेदारी बनती है क्योंकि ये नेशनल हाईवे है, ये राज्य की सड़कें नहीं है, ये राजमार्ग है, नेशनल हाईवे है। तो कुछ ना कुछ केंद्र सरकार से कार्रवाई होनी चाहिए कि ये दो नेशनल हाईवे हैं, इसको हमेशा 24 घंटे ये ओपन रहना चाहिए, इसमें लोगों को आना जाना, अनिवार्य पदार्थों का आना लेना देना, ट्रकों का आना जाना ये संभव हो सके। और आखिर में आठवां पॉइंट ये है, 50,000 लोग आज कैंप में रह रहे हैं, 50,000 लोग, लाखों लोग विस्थापित हुए हैं, महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, कुछ मुआवजे का बंदोबस्त किया गया है, पर कांग्रेस पार्टी का मानना है कि जो कुछ अभी तक मुआवजा की घोषणा हुई है वो अपर्याप्त है और सही ढंग से अनुमान लगाना चाहिए, और जो कॉम्पेंसेशन पैकेज है रिलीफ के लिए, रिहैबिलिटेशन के लिए, पुनर्वास के लिए, पुनर्स्थापन के लिए, रिसेटलमेंट के लिए, उसकी भी घोषणा होने की जरूरत है। तो साथियों, हमारे कांग्रेस पार्टी की ओर से अगर हमारे 3 बार जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, मणिपुर के वरिष्ठ नेता, उत्तर पूर्वी राज्यों के वरिष्ठ नेता, भारत के वरिष्ठ नेता, अगर उनको 15 मिनट का समय मिलता तो ये सब पॉइंट वो गृहमंत्री के सामने रखते। उनको मुश्किल से 7-8 मिनट मिला है, पर ये हमारी मांगे थी। अच्छा है, जैसा कि बोबी सिंह जी ने कहा, पहले ही उन्होंने कहा कि 52 दिनों के बाद शुक्र है कि सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। आपको याद होगा, पहले दिन से
मैं खुद मांग कर रहा हूं कि सर्वदलीय प्रतिनिधि मंडल जाना चाहिए मणिपुर को, पहले से मैं मांग कर रहा हूं, 3 या 4 मई से मैं मांग कर रहा हूं। तो अच्छा है 52 दिनों के बाद ये बैठक हुई है, पर यह छोटी सी एक शुरुआत है। हम उम्मीद रखते हैं कि प्रधानमंत्री जब इजिप्ट से लौटेंगे, अपना बहुमूल्य समय मणिपुर पर थोड़ा देने का कष्ट करेंगे और एक गंभीर तरीके से, आज जो बैठक हुई है वो एक औपचारिकता थी, वो करना था, हेडलाइन मिल गया, ऑल पार्टी मीटिंग कॉल्ड बाय होम मिनिस्टर, हेडलाइन तो मिल गया, पर ये जो मामला है ये हेडलाइन से सुलझेगा नहीं, मेहनत करने की जरूरत है, लोगों को सुनने की जरूरत है, बड़े दिल की जरूरत है और सरकार सही ढंग से शासन करे, जो आज के मुख्यमंत्री देने की स्थिति में नहीं है उसको पहचानना भी बहुत जरूरी है। शुक्रिया। बोबी सिंह जी, यू वांट टू से समथिंग मोर? नो, थैंक यू। कोई सवाल है तो? हाँ जी। जो तमाम नेता थे उन्हें मणिपुर से आना चाहिए था, जो पार्टी के नेता थे उन्हें मणिपुर से आना चाहिए था अगर संवेदनशील बैठक करनी थी, क्योंकि एकमात्र आप ही नेता थे वहां से मणिपुर से, और क्या गृह मंत्री को बाकी सबके मुकाबले आपसे अलग से भी बात करनी चाहिए थी, क्या ऐसा आपको उम्मीद थी? No, या यस, फ्रॉम दी अदर कॉलिग्स विवेक ओबेरॉय ना, दिस वन आवर MP from TMC, but he suggested in consultation with me, all political party, national level, all political party delegation wanted to visit Manipur, see how the situation, how the people, women, particularly women and children, how they are suffering in different relief camp. We wanted to visit, but he didn't reply anything. And some other political party also, they also suggested. And I don't know, I thought, and I repeatedly request him, since I belong from Manipur, what is suffering there? Yes, you people also may know, but I know more. And how to bring normalcy, I started suggestion. This all arm, whether irrespective of militian or let anybody arms, should be disarmed immediately. And also I say that India is fourth largest military power in the world. If central government is determined and committed, you from this day should have to be disarmed, all whomsoever anybody disarmed. Then if they are not followed, the warn from the Home Ministry, then stringent action should be started. So like this, some of the words may be embarrassed to them. So they may not like to further speak to me from my side. Whatever I say, they may not be happy. Yes, it seems like that and what I feel. कि न केवल आज के बैठक में 15 साल तक रहे मुख्यमंत्री थे, पर एकमात्र व्यक्ति थे जो मणिपुर के थे और उनको 7-8 मिनट दिया जाता है। ये बोबी सिंह जी का अपमान है, कांग्रेस पार्टी का अपमान है और मणिपुर का अपमान है।
Sir, I wanted to know, since you wanted 3-4 minutes towards the end, which you were denied. Yeah, yeah. So were you able to put across all your points or not? And what assurance did the Home Minister give to all the representatives of various parties on how to bring about peace? Was there any roadmap was presented? Those roadmap and a suggestion I started saying, he may not like to listen what I suggested. I don't know that is for what reason. And when I deliver my speech, number of things, you know, which Amit Shahji, you have visited, you also know what is happening in the different relief camp. And also, with all due regard, I don't like to say from my word, some within the camp, even some women started delivering all these things, some embarrassing word, and I say, a lot of other things also I said that. Before conclusion, some suggestion, as Jayamji already writ out here, these are all suggestions. We are not coming here for political gain. We want peace. This is not the time, even I mentioned this is also, this is not time for politicalize. We are not coming for any type of credit. Just we want bring normalcy, restoration of normalcy, peace, and we should have to be coexist, something like that. I say that, but I don't know. And at the end, I repeatedly request him, please give me at least some concession for me, since I belong from that particular Manipur state. Give me at least 5 minutes or at least 3 minutes. Then he said that Ibobiji will give you whatever you want, maybe 1 hour, 2 hours, let us meet separately. So, what did you say? Hello? Sir, hello? Was there any roadmap by the Home Minister? I know he didn't say about roadmap, future sir, course of action. Sir, hello? We are also hello? Learning that DMK demanded a constitution of a truth commission. So, what was Home Minister's response to that? And was there any discussion related to that meeting with PM could happen in near future? That is also, he didn't mention. He didn't mention that is also. Sir, Neeraj who News 18 India se aapke 8 point mein jis jo hame jankari di gayi usme aapne mang kiya ki Manipur ke CM ko replace kiya jaye. Ek ya kuch ek dal ne ye bhi mang kiya ki Manipur mein rashtrapati shasan lagaya jaye. Kya Congress iski pakshdhar nahi hai? Maine kaha hai, mere shabd suniye, theek tarike se suniye. Maine kaha hai कि हम चाहते हैं कि तुरंत मुख्यमंत्री बदला जाए, उनका इस्तीफा लिया जाए, उसके ऊपर हम कुछ नहीं कह रहे हैं। जो मुख्यमंत्री हैं, अगर बीरेंद्र सिंह जी मुख्यमंत्री रहेंगे, तो मणिपुर में कोई संभावना नहीं है अगले बढ़ने की। जो हमने कहा है, बिल्कुल साफ है। उसमें तोड़ मरोड़ कर आप इसको अलग-अलग अर्थ मत ढूंढेगा। मुख्यमंत्री का इस्तीफा तुरंत हम मांग रहे हैं बस हां जी नहीं नहीं यार छोड़ो यार और कुछ ओके थैंक यू इवन 5-6 मिनट्स या या साथियों शुरू करें क्या आप लोग तैयार हैं 3 घंटे से तैयार हो 2 घंटे साथियों जैसा कि आप जानते हैं आज गृहमंत्री ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी मणिपुर के बारे में बैठक अभी अभी खत्म हुई है और कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जो 2002 और 2017 के बीच में 15 साल लगातार मुख्यमंत्री थे श्री उक्रम इबोबी सिंह जी गए थे इस बैठक में वो आपसे अभी बातचीत करेंगे उन्होंने क्या कहा और बैठक में क्या-क्या मुद्दे उठाए और उसके बाद में मैं 7 या 8 बिंदुओं गिनाऊंगा जो कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारा स्टैंड है
कि इस सर्वदलीय बैठक के बुलाने के संदर्भ में जो हमने बातें उठाई हैं मणिपुर के बारे में, मैं वो उसको पढ़ूंगा। पहले इबोबी सिंह जी आपको संबोधित करेंगे। Today, Home Ministry has organized one meeting about Manipur. You know, this is meeting is a national level, national all-party meeting. So AICC nominated me. I was attended there. Just immediate after that meeting is over, I came here for meeting Jairamji and my colleagues, other press friends. This is most unfortunate on my part. They are not giving the time which I know I cannot take much time. Even then, just around it may be 7-8 minutes maximum. More than that, you know, they are not giving. What I started, you know, thank you, Honorable Home Minister Amit Shahji. You have organized this all national level political party meeting after a gap of 50 days. We hope that this type of meeting will be appropriate if the Honorable Prime Minister is here this type of meeting. I don't know whether they are, they does not like to, and also then next I said that we thought that Manipur, though it is a small, tiny state, but we hope that it's strategically bordering an international border of Myanmar with India. We thought that we are protecting our boundary. But even today, Honorable Prime Minister, why he did not mention even a single word, single tweet, and when Manipur is burning, now it is almost more than 50 days. We thought that election is election. Once election is over, then Prime Minister is for the whole country, including Manipur. Why he is not, whether he is angry or not about Manipur or not, that is, we don't know. Why he is not, mention even a single word for Manipur. Then after that, you please, finish. No chance for expressing. There are few important points, which not much. That is, I'd like to mention. But I said that, okay, I will complete. Then when all other colleagues, they speak, after that, at least please give me some more extra concession, since I belong from that particular Manipur. So immediate after that his speech is delivery, I request at least three, four minutes, maximum 5 minutes. Then sorry, Ibobi, you can come meet me even 2 hours or so. That's why they are not giving time for me. I thought this is unfortunate on my part. So now what EICC has given, the line we should have to be approached on this line. This point, the Jairamji will be either read out or say a few words. Shukriya, Ibuji. ये बड़ी अफसोस की बात है कि जो 15 साल मुख्यमंत्री रहे हैं, इतने अनुभवी और वरिष्ठ नेता हैं हमारे देश के, मणिपुर के, और जो प्रमुख पार्टी की ओर से, प्रमुख विपक्षी पार्टी की ओर से बैठक में मौजूद हैं, 3 घंटे के समय में उनको मुश्किल से 7 मिनट दिया गया। बड़ी अफसोस की बात है। अगर कोई मणिपुर को जानता है वो इबोबी सिंह जी हैं। 15 साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं, 3 बार चुनकर आए हैं, अभी भी वो MLA हैं, 3 बार मुख्यमंत्री रहे हैं, सरकार चलाई है,
मणिपुर को, मणिपुर 2001 में जल रहा था, जून के महीने में जब अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे तब जल रहा था। उसके बाद मणिपुर अमन, शांति, सद्भावना, विकास के रास्ते पर लौट आया। उसका एक कारण है, प्रमुख कारण यह है कि इबोबी सिंह जी ने 15 साल वहां स्थिर सरकार दी और उनको 3 घंटे के समय में, 3 घंटे के बैठक में सिर्फ मुश्किल से 7-8 मिनट देना, मैं समझता हूँ बड़ी अफसोस की बात है और ये बहुत अपमानजनक भी है, न केवल हमारे पार्टी को बल्कि हमारे एक वरिष्ठ और अनुभवी साथी और नेता को भी। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, लगातार 52 दिन हुए हैं 3 मई से हम मांग कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री इस पर कुछ बोले। तो हमारा पहला बिंदु जो है, जो इबोबी सिंह जी ने भी आज उठाया, जैसा कि उन्होंने आपको कहा है, कि पहली बात यह है कि प्रधानमंत्री अपनी चुप्पी तोड़े। गृहमंत्री वहां जा चुके हैं, आरएसएस ने भी एक लंबा एक बयान दिया है, पर हमारे प्रधानमंत्री जो दुनिया भर की बातें करते हैं, सभी विषयों पर अपने आप को विश्वगुरु मानते हैं, मणिपुर के बारे में 52 दिन में उन्होंने एक शब्द भी नहीं कहा है। तो हमारी पहली मांग है कि प्रधानमंत्री कृपया अपनी चुप्पी तोड़िए। दूसरी बात यह है कि ये सर्वदलीय बैठक जो है, बेहतर होता कि ये इम्फाल में होता, एक मैसेज जाता, एक संदेशा जाता, एक संकेत देता कि जो मणिपुर की पीड़ा है वो देश की पीड़ा है, मणिपुर की जो दर्द है वो देश की दर्द है। पर ये बैठक दिल्ली में हुई, पर ये बेहतर होता कि ये बैठक इम्फाल में होता। अभी भी हम उम्मीद करते हैं कि कभी ना कभी राष्ट्रीय दलों की बैठक इम्फाल में भी आयोजन किया जाएगा। तीसरी बात, बहुत महत्वपूर्ण बात है, अलग अलग ग्रुप है वहां, मिलिटेंट ग्रुप, उनके पास हथियार हैं, कहां से हथियार आया है, लूटे हैं हथियार, उनको हथियार दिया भी जा रहा है कहां कहीं से। तो हमारी तीसरी मांग है कि ये सारे मिलिटेंट ग्रुप, बिना कोई भेदभाव के, सारे मिलिटेंट ग्रुप के पास जो हथियार है वो उनसे छीनना चाहिए। सारे के सारे आर्म्ड मिलिटेंट ग्रुप के पास जो हथियार है उनसे लेना चाहिए, डिसआर्म करना चाहिए और ये तत्काल होना चाहिए। चौथा मांग हमारा है, सीधा मांग है, जब तक ये मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह मुख्यमंत्री रहेंगे तब तक मणिपुर में कोई परिवर्तन की संभावना नहीं है, मणिपुर में कोई शांति, कोई सद्भावना का जो रास्ता है, जो कदम हमें लेने हैं, इस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में नहीं हो सकता। तो चौथा मांग है कि मुख्यमंत्री का इस्तीफा फौरन प्रधानमंत्री लें। हम ये क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री ने खुद स्वीकारा है, उन्होंने खुद कहा है कि मैं इस स्थिति को संभाल नहीं पाया, हिंसा बड़ा है, गंभीर स्थिति है और मैं कुछ नहीं कर पाया, और उन्होंने जनता से माफी मांगी। ऐसे हालात में बीरेन्द्र सिंह जी का मुख्यमंत्री रहना नामुमकिन है। उन्होंने माफी मांगी है मणिपुर के लोगों से और 11 मार्च 2023 को, 11 मार्च 2023 को
जो कई सालों से 15 सालों से मेरे ख्याल में 14-15 सालों से सू जिसका नाम है सू सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस, ये केंद्र सरकार, राज्य सरकार और मिलिटेंट ग्रुप तीनों के बीच में एक समझौता है, उसको SOO कहते हैं, सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन। कुछ शर्त है उस पर, उस शर्त मानने के बाद ही यह समझौता पर तीनों पक्ष, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और वो मिलिटेंट ग्रुप, उस पर हस्ताक्षर करते हैं। 11 मार्च 2023 को मनमानी मुख्यमंत्री ने इस समझौते को पालन करने से इन्होंने इनकार कर दिया कि हम इस समझौते को स्वीकारते नहीं, पहचानते नहीं। हालांकि ये समझौता केंद्र सरकार का है, राज्य सरकार का है और ये मिलिटेंट ग्रुप का है, पर उन्होंने अपने आप कह दिया कि यह समझौता लागू नहीं होगा। हालांकि अमित शाह जी के मंत्रालय ने उसका खंडन किया, उन्होंने बयान भी दिया कि ये हमारे लिए ये अस्वीकार, हम इसको स्वीकारते नहीं हैं, पर मुख्यमंत्री ने अपने आप मनमर्जी कह दिया कि यह समझौता हम पहचानते नहीं हैं, हम स्वीकारते नहीं हैं। अरे जहां हस्ताक्षर केंद्र सरकार का है, वो मिलिटेंट ग्रुप तो छोड़िए, केंद्र सरकार का हस्ताक्षर है और गृह मंत्रालय कहता है, वरिष्ठ अधिकारी कहते हैं कि राज्य सरकार ने गलत किया। ये 11 मार्च 2023 को इन्होंने हुआ, पर डैमेज तो हो गया था। तो इन हालात में, इस संदर्भ में, इस पृष्ठभूमि में मुख्यमंत्री का रहना मणिपुर की जनता के हित में नहीं है। कोई समझौता नहीं हो सकता, कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, अमन शांति सद्भावना लौट नहीं आएगी। तो कांग्रेस पार्टी की चौथी हमारी मांग है कि मुख्यमंत्री को तुरंत बदलना चाहिए। पांचवा, ये बार बार कह रहे हैं, मणिपुर में नक्शा नहीं बदल सकता, बदलना नहीं चाहिए, इस पर हम समझौता नहीं करेंगे, मणिपुर की सीमाएं पवित्र हैं, मणिपुर की एकता पवित्र है, यह सर्वोपरि है, नक्शा बदलने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। जो कुछ कार्रवाई होनी है संविधान के तहत, संविधान के प्रावधानों के आधार पर होना चाहिए। छठा मांग यह है कि मणिपुर हमारी देश की एकता को दर्शाता है, अनेकता को दर्शाता है और एकता को भी दर्शाता है, अनेकता में एकता, पर अलग अलग वर्ग, अलग अलग समुदाय के अलग अलग शिकायतें हैं, अलग अलग मांग है, इनको सुनना चाहिए, संवेदनशील तरीके से सुनना चाहिए। जिस तरीके से मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे और इबोबी सिंह जी मुख्यमंत्री थे, सभी को सुनिए, सबकी अपनी मांग है, सबको सुनिए, सबको बिठाइए और एक आम सहमति बनाइए। सर्वसम्मति नहीं बन सकती अनेकता में, पर एक आम सहमति बन सकती है। तो आम सहमति बनाने की कोशिश की जानी चाहिए, इसके प्रयास होने चाहिए और इसका एक रोड मैप तय करना चाहिए। मेतेई हो, नागा हो, कुकी हो, ऐसे तो मणिपुर में 35 ऐसे समुदाय हैं, तो सबको सुनकर एक आम सहमति बनने की
जरूरत है, एक संवेदनशील तरीके से बनना करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये कर है लीजिए या भागिए, ये नहीं होना चाहिए। सब समय लगेगा, पर यही एक रास्ता है। सातवां पॉइंट जो है, आज मणिपुर में दो मुख्य राजमार्ग हैं, नेशनल हाईवे राजमार्ग हैं, स्टेट हाईवे तो हैं पर दो मेन नेशनल हाईवे हैं, और ये मुश्किल से कुछ मिनटों तक खुले रहते हैं। दोनों हाईवे ब्लॉकेड हो चुके हैं, दोनों हाईवे में लोगों का आना जाना और जो रोजाना के इस्तेमाल के लिए जो जरूरत पड़ती है लोगों को, एसेंशियल कमोडिटीज की जो अनिवार्य वस्तु है लोगों के लिए, परिवारों के लिए, आज वो मुश्किल, सभी परिवार मुश्किल में हैं, क्योंकि ये हाईवे को ब्लॉकेट किया गया है। कौन ब्लॉकेट किया गया है वो अलग बात है, किसने किया है वो अलग बात है, पर केंद्र सरकार की जिम्मेदारी बनती है क्योंकि ये नेशनल हाईवे है, ये राज्य की सड़कें नहीं है, ये राजमार्ग है, नेशनल हाईवे है। तो कुछ ना कुछ केंद्र सरकार से कार्रवाई होनी चाहिए कि ये दो नेशनल हाईवे हैं, इसको हमेशा 24 घंटे ये ओपन रहना चाहिए, इसमें लोगों को आना जाना, अनिवार्य पदार्थों का आना लेना देना, ट्रकों का आना जाना, ये संभव हो सके। और आखिर में आठवां पॉइंट ये है, 50,000 लोग आज कैंप में रह रहे हैं, 50,000 लोग, लाखों लोग विस्थापित हुए हैं, महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, कुछ मुआवजे का बंदोबस्त किया गया है, पर कांग्रेस पार्टी का मानना है कि जो